was greeting the church. और जो पहला अध्याय है, पहला और दूसरा पद में हम लोगों ने प्रेरित पौलुस का जो अभिवादन है, स्वागत है, उस चीज को हम लोगों ने देखा है. And then from verses 3 to 8, we looked in brief about how Apostle Paul was thanking God for the Colossian believers. और फिर हम लोग तीसरा और चौथा पद में हम लोगों ने देखा और उसके आगे की पदों की ओर हम लोग देखे थे, उसमें प्रेरित पौलुस जो है किस लिए और क्यों उन लोगों को धन्यवादी है व धन्यवाद दे रहे थे. And we could learn, particularly he was thanking God, you know, for the effect the gospel had in their lives. और वो इसीलिए धन्यवाद दे रहे थे कि उनका जीवन में जो सुसमाचार है कैसा प्रभाव डाला था. They were able to grow in their faith to God. They were able to grow in their love towards others. और वे लोग जो है विश्वास में, वे लोग दूसरों के प्रति जो विश्वास था और परमेश्वर के प्रति जो विश्वास थी, उसके लिए वे लोग आगे के और बढ़ते जा रहे थे. और उसके साथ साथ जो परमेश्वर के प्रति, दूसरों के प्रति जो प्रेम भी था, उसके लिए भी वे लोग बढ़ते जा रहे थे. And as we read down, Apostle Paul himself says they were able to do it because of the great hope that this gospel has given to each one of us. और ये सब कुछ जो है वे लोग इसीलिए कर पा रहे थे क्योंकि वो जो सुसमाचार है उन लोगों को बहुत बड़ी एक आशा प्रदान किया है. And in that section we also saw how Apostle Paul was telling that this gospel is spreading, it is growing and it is bearing much fruit both in the lives of the unbelievers and also the believers. और ये जो सुसमाचार है प्रेरित पौलुस आगे की ओर कह रहे हैं कि उनके जीवन में बहुत ही आशीषें ला रही है और बहुत ही फल ला रहा है, इस बात को वो प्रकाश करते हैं. And in that section we also learned that it was Epaphras who was the one who brought the gospel to the Colossian believers and is also at this time reporting all what's happening at the Colossian church to Apostle Paul. और हम लोगों ने इस बात को भी देखा कि इस कलिशिया को कलिशिया में इन लोगों में एपाफ्रास जो व्यक्ति थे उन्होंने ही सुसमाचार को लेकर के आए थे. और इस बात को देखते हैं कि उस सुसमाचार की वजह से वे लोग विश्वास में आए थे. Then in the next section from verses 9 to 14 which we saw last week, two days back, we could learn about the prayer of Apostle Paul that he prayed for the Colossian believers. और हम लोग नौवा पद से लेकर के 14 पद तक हम लोग पिछले दो दिन पहले जो अध्ययन किए थे उसमें हम लोगों ने देखा कि प्रेरित पौलुस जो है कोलोसियों का विश्वासियों के लिए वे प्रार्थना करते हैं. And as we looked closely in Paul's prayer, we could understand that there was one particular thing that Apostle Paul was particularly praying for the Colossian believers. और इन अध्यायों को बा इन पदों को यदि हम लोग गौर से देखेंगे तो प्रेरित पौलुस जो है एक विशेष चीज के लिए वो प्रार्थना कर रहे थे. And that particular thing we can read in verse 9 where Apostle Paul desire and prayer was that the Colossian believers would be filled with the knowledge of God's will. और जो जो विशेष चीज के विषय में हम लोगों ने देखा था वो विषय का जो प्रार्थना है प्रेरित पौलुस जो प्रार्थना इसलिए करते हैं कि कोलोसियों का जो विश्वासी है परमेश्वर का ज्ञान और परमेश्वर की इच्छा में परिपूर्ण होते जाए. The word filled, you know, Apostle Paul desire is not that they may just know about it, but they may be filled or completely overflowed, that they will be absolutely sure of knowing or having a deep understanding of what God's will is in their life. मेरे प्यारों, जो यहाँ पर एक जो पद को इस्तेमाल किया गया है जो परिपूर्ण है, उसका मतलब सिर्फ ज्ञान को जानना उतना ही नहीं बल्कि परमेश्वर का ज्ञान को गहराई से समझना, जानना और उसमें वे परिपूर्ण हो जाना, इस बात को हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं. We also the same time saw the danger of not knowing God's will. और हम लोगों ने इस बात को भी देखा कि परमेश्वर का ज्ञान नहीं जानना व ज्ञान की अभाव होने से कौन कौन सी विपत्ति आ सकती है, उस बात को भी हम लोगों ने देखा था.
from the Old Testament, from taking Israel, the nation Israel, as an example, we saw from the words of Isaiah and Hosea, God was talking through these prophets, and the message that God gave them was that my people are destroyed because they do not know or they do not have the knowledge. मेरे प्यारों, इस बात को भी हम लोगों ने देखा था जो होसे और यशायाह भविष्यवक्ताओं के द्वारा, कि वो लोग इस बात को कहते हैं मेरे लोग नष्ट हो रहे हैं इसलिए कि वे उन लोगों के जीवन में परमेश्वर का ज्ञान की अभाव है. And also in the New Testament, in the life of our Lord Jesus Christ, when he was here in this earth, he looked at the Pharisees in Matthew chapter 22, and he says to them, you are wrong, you are mistaken because you do not know the scriptures. और हम लोग देखते हैं कि मत्ती रचित सुसमाचार उसका 22वां अध्याय में प्रभु यीशु मसीह उन फारूसियों को देख करके कहते हैं तुम लोग बहुत गलत हो क्योंकि तुम्हारे जीवन में परमेश्वर का वचन का ज्ञान नहीं. So as New Testament believers, it is very important for us to know God's will, or to be filled up, like how Apostle Paul puts it, to be so clear about God's will in our life. और मेरे प्यारो, जैसे कि हम जो नया नियम के विश्वासी हैं, हम भी परमेश्वर का ज्ञान में परिपूर्ण हो जाए और उसके साथ साथ जो है परमेश्वर का इच्छा हमारे जीवन में क्या है उस बात को साफ तरीके से समझ सके. Now a question might come in our mind, what is the importance of knowing God's will, or why is it important? और अभी हमारे मन में एक सवाल उठ सकता है, परमेश्वर का इच्छा जानने की आवश्यकता क्या है? So as we read or studied through Paul's prayer, we could find out there are 6 important reasons why we as believers need to know God's will in our life. और हम लोगों ने प्रेरित पॉलस की जो प्रार्थनाओं से हम लोगों ने ये भी चर्चा किया था, 6 मुख्य बातें कि परमेश्वर का इच्छा को, परमेश्वर का ज्ञान को प्राप्त करने की आवश्यकता क्या है. The first reason we found in verse 10, if we know God's will be able to walk worthy in a way that is pleasing unto God. और यदि परमेश्वर का इच्छा को यदि हम लोग जानेंगे तो 10वां पद में हम लोग इस बात को देखे थे कि हमारा चाल चलन जो है परमेश्वर के सामने योग्य जो है ठहरेगा और परमेश्वर को हम जो है प्रसन्न कर सकते हैं. So unless we know God's will, we cannot walk in a way that is pleasing unto him. और परमेश्वर का जो योजना को व परमेश्वर की इच्छा को हमारे जीवन में यदि पहचानेंगे नहीं तो परमेश्वर की जो है राहों पर योग्य चाल नहीं चल सकते हैं. The second reason Apostle Paul mentions in his prayer, the importance of knowing God's will, is also found in verse 10, where he says, if you know God's will be able to bear fruit, or you will be able to manifest fruit in your life. और इस बात को भी हम लोग देख सकते हैं कि प्रेरित पौलुस इस बात को कहते हैं, तुम यदि परमेश्वर की इच्छा में यदि चाल परमेश्वर की इच्छा को यदि तुम लोग जानोगे तो तुम्हारे जीवन में जो है बहुत सारे फल भी लगेंगे, बा जो है तुम्हारे कामों में बहुत सारे फल दिखाई देंगे. इस बात को भी हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं. The third reason why it is important to know God's will, again we find in verse 10 where Apostle Paul says, if you know God's will, you can increase in knowledge, or in other words, you will have spiritual maturity in your life. और मेरे प्यारो, जो 11 पद में एक और बात को हम लोग देख सकते हैं वो है तीसरी बात. वहां पर इस बात को हम लोग पढ़ सकते हैं, यदि परमेश्वर की इच्छा को यदि तुम लोग जानोगे तो परमेश्वर की पहचान में बा आत्मिक रीति से तुम परिपक्व होते जाओगे. The fourth reason we can find in verse 11, which we studied last time, was that when we know God's will, can be strengthened with his power, or in other words, we will have spiritual power that can be found in us. मेरे प्यारो, यदि परमेश्वर की इच्छा को यदि हम लोग जानेंगे तो फिर 11 पद में एक और बात को हम लोग देख सकते हैं कि जो है परमेश्वर के शक्ति के अनुसार उसकी सामर्थ्य से बलवंत होते जाओगे. Spiritual power as New Testament believers in practical life, it could help us to accomplish God's will. And at the same time, it will help us to keep away from temptations as we live in this wicked world.
सो मेरे प्यारो, ये आत्मिक शक्ति और सामर्थ्य एक नया नियम का विश्वासियों के लिए बहुत ही ज्यादा आवश्यकता है। क्यों? क्योंकि हम जो है आत्मिक शक्ति हम लोग प्राप्त करने के बाद एक नया नियम का विश्वासी जो आत्मिक युद्ध होता है, लड़ाइयां होती है, संसार की प्रलोभन होती है, तो उसमें हम लोग जो है आत्मिक शक्ति और सामर्थ्य के जरिए लड़ सकते हैं। The fifth reason why it is important to know God's will, we can also find in verse 11, Apostle Paul says it will produce endurance as we go through sufferings and it will also produce patience with joy. So, मेरे प्यारो, यदि हम परमेश्वर का इच्छा को और परमेश्वर का ज्ञान में हम लोग यदि बदलते जाएंगे तो फिर ये और क्या होगा ना, हम लोग जो है वही 11 पद में एक और बात को देख सकते हैं। वो बातें हैं जो है हमारे जीवन में धीरज और सहनशीलता बहुत आनंद के साथ उत्पन्न करेगा। You know, especially as we live in a very difficult world filled with problems, but when we know God's will or the plan that God has for us, it helps us to endure and patiently with joy see this temporary problems through. So, मेरे प्यारो, ये जो संसार है बहुत ही दुष्ट है, बहुत ही समस्या भरा संसार है। हम जब इस संसार में समस्याओं का सामना करते हुए जाएंगे तो जो है हम क्या कर सकते हैं ना, ऐसे समस्याओं से सामना करने से परमेश्वर का इच्छा को यदि हम लोग जानेंगे तो हमारे जीवन में क्या होगा ना, धीरज के साथ साथ सहनशीलता हमारे जीवन में उत्पन्न करेगा। Then the sixth reason why it is important to know God's will, we found in verse 12. The moment we know God's will in our life, it will help us to give thanks to God. मेरे प्यारो, जिस दिन हम परमेश्वर का इच्छा को यदि हम लोग जानेंगे, उसी दिन यदि हमको आप यदि पहचान को बा इच्छा के अनुसार हम लोग चलेंगे, तो उसी वक्त जो है परमेश्वर को हम लोग धन्यवाद देंगे। So these are the six reasons or six importance of knowing God's will in our life. और ये जो है छह कारण है जिस कारण से हम लोग जो है हम परमेश्वर की इच्छा को जान सकते हैं। Now the next question will come to our mind. Okay, I understood the importance of God's will, but now how do I know God's will? और अभी एक सवाल उठता है कि हाँ चलो ठीक है, मैं जानता हूं कि परमेश्वर का इच्छा को जानना बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन मैं कैसे जो है उस परमेश्वर की इच्छा को व ज्ञान को मैं प्राप्त कर सकूं? Last time we saw that God has revealed himself completely in his word. और पिछली बार हम लोगों ने इस बात को अध्ययन किया था कि परमेश्वर अपनी इच्छा को परमेश्वर का वचन में जो है प्रकाश किया है। And so the only way we can know God's will in our life is to study and read God's word. So मेरे प्यारो, परमेश्वर की इच्छा को हमारे जीवन में यदि जानना है तो परमेश्वर का वचन को अध्ययन करना पड़ेगा। Apostle John, when he's writing his gospel towards the end, he says, the reason I'm writing all these things is so that you might believe and that you might know that you have eternal life. So, मेरे प्यारो, प्रेरित यूहन्ना इस बात को लिखते हैं कि तुम लोग परमेश्वर के इच्छा को जानो और, pardon me, brother, once again. John is saying, the reason I'm writing this gospel is so that you may believe on Jesus Christ and that you have eternal life in him. और मैं जो है इस सुसमाचार को इसीलिए लिख रहा हूं ताकि तुम जो है परमेश्वर की इच्छा को जानो और उस प्रभु यीशु मसीह में तुम विश्वास करो, करके प्रेरित यूहन्ना सुसमाचार को लिखते हैं। So it just shows the importance that God's will can only be known as we study and read God's word. So मेरे प्यारो, जो है परमेश्वर का इच्छा को यदि जानना है तो परमेश्वर का वचन को अध्ययन करना बहुत जरूरी है। But you know, God has not left us alone with His Word. He's also given us the Holy Spirit in us to understand, to help us illuminate the things that is found in God's Word. मेरे प्यारो, परमेश्वर हमको जो है अकेला और अनाथ करके नहीं छोड़ा है, बल्कि परमेश्वर का वचन को पढ़ने के साथ साथ पवित्र आत्मा भी हमें जो है प्रदान किया है। वो पवित्र आत्मा आपको परमेश्वर की इच्छा को जानने के लिए वो पथ प्रदर्शन करेंगे। That is why it is also important to pray in prayer, like how Apostle James in chapter 1 says,
If anyone lacks wisdom, let him ask in prayer. So, मेरे प्यारो, इसीलिए हमें परमेश्वर का इच्छा को जानने के लिए भी हमें प्रार्थना की बहुत आवश्यक है। प्रार्थना जो है, प्रार्थना के विषय में याकूब इस बात को कहते हैं कि जिसको जो है ज्ञान की अभाव है, बुद्धि की अभाव है, वो प्रार्थना करें। And I really appreciate you all because you are, you know, through your attendance in studying God's word, we can see the desire that we all have to know God's will. And so may God help us to fully understand His will so that we might be able to live in a way that is pleasing unto Him. मेरे प्यारो, मैं समझता हूँ कि आप लोग रोज जो है परमेश्वर का वचन को सुनने के लिए कैसा तैयार और तत्पर होकर के बैठते हैं। आओ मेरे प्यारो, ऐसे ही हम लोग आपस में विश्वास में मजबूत होकर के परमेश्वर का ज्ञान को प्राप्त करके परमेश्वर की इच्छा को हम लोग जाने। Then we saw from verses 12, Apostle Paul is concluding his prayer by praising God, and particularly he's praising God for four things that God has done in their life. और हम लोग जो है 12 पद में इस बात को देखते हैं कि वो जो है परमेश्वर, पिता परमेश्वर को वो धन्यवाद देते हैं, और उसके साथ साथ वो इस बात को कहते हैं, धन्यवाद करते हुए इस बात को कहते हैं कि चार कारण है उसके लिए वो धन्यवाद देते हैं। Firstly, in verse 12, he says he's praising and thanking God for the inheritance that we all have received from him. और पहली बात जो है वो परमेश्वर को धन्यवाद देते हुए परमेश्वर को स्तुति इसीलिए करते हैं क्योंकि परमेश्वर से जो मीराश हमें प्राप्त हुई है। You know, being sinners, we are not fit to receive anything from God. So, मेरे प्यारो, जैसे कि हम पापी हैं, हम पापी होने के नाते परमेश्वर की उस आशीषों को प्राप्त करने के लिए हमारे जीवन में कोई योग्यता नहीं है। That is why Apostle Paul uses that word. He says God has qualified you. He has made you fit to receive the inheritance that He wants to give you. मेरे प्यारो, इसीलिए प्रेरित पौलुस इस बात को कहते हैं कि परमेश्वर ने आपको उस मीराश को प्राप्त करने के लिए योग्य बनाया है। There are many things that we have received from God, for example, eternal life, a great future hope. So all those are the great inheritance that we have received from God. और जो है बहुत सारे अधिकार और उसके साथ साथ विराश हमें प्राप्त हुई है, जैसे कि उद्धार हो गया, एक बहुत बड़ी आशा, और ऐसे बहुत सारे विषय हैं जिस चीजों को कि हमने प्रभु यीशु मसीह में विराश के स्वरूप प्राप्त की है। The second reason why he is thanking God, we find in verse 13, he says, because God has delivered us from the domain of darkness. और दूसरी बात के लिए वो धन्यवाद देते हैं कि परमेश्वर जो है इस अंधकार के वश से हमें छुड़ाया है। From the power of Satan, from the realm of darkness, God has delivered us. शैतान की शक्ति से, अंधकार की वश से हमको जो है परमेश्वर ने छुड़ाया है। Then in the same verse, he also thanks God because he has transferred us. He just did not deliver us and leave us there. But he also went on to transfer us to his kingdom that belongs to his son. मेरे प्यारो, आपको और मुझे जो है उस अंधकार के बस से छुड़ाया उतना ही नहीं, बल्कि आपको और मुझे उसके राज्य में परिवर्तित करके प्रवेश कराया है। And then finally, in verse 14, he also mentions that we have been redeemed and we have the forgiveness of our sins. और 14 पद में हम लोग इस बात को देखते हैं, छुटकारा पाए, पापों से क्षमा प्राप्त हुए हैं। We saw that the word redemption or to redeem means not just save. और जो है हम लोग इस बात को देखा था कि छुटकारा पाना उसका मतलब जस्ट जो है उद्धार पाना उतना ही नहीं थी। But this word redemption means that there was a heavy price that had to be saved, given. So that we could be saved and or that we could be liberated. मेरे प्यारो, जो छुटकारा पाना का मतलब ये है, बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ी, बहुत बड़ी मोल को देना पड़ा, तब जा करके आपका और मेरा उद्धार हुआ है। So those are the things that we can find in Apostle Paul's prayer from verses 9 to 14. The first half was he was asking God for something, and in the second half he is praising God for what God has done in their life.
और मेरे प्यारो जो है 9 से 14 पद तक हम लोग इस बात को देखे कि जो है परमेश्वर को वो धन्यवाद देते हैं, परमेश्वर से वो प्रार्थना करते हैं। और दूसरा बात को हम लोगों देखा कि दूसरे भाग में कि परमेश्वर को वो धन्यवाद देते हैं और क्यों धन्यवाद देते हैं, 4 कारणों के वजह से वो धन्यवाद देते हैं। So just to give you an outline, first Apostle Paul greeted the church, he then thanked the church, and then from verses 9 to 14, he prayed for the church. और छोटी सी एक आउटलाइन मैं आप लोगों को देना चाहता हूँ। सबसे पहले तो वो अभिवादन करते हैं और उसके बाद जो है उस कलिशिया के लिए वो प्रार्थना करते हैं और प्रशंसा करते हैं, धन्यवाद देते हैं। And now from verse 15 onwards, he is now going to give the doctrinal teaching, or he's come to the main purpose for why he's writing this letter. और 15 पद से बाकी हम लोग आगे देखेंगे तो हमें समझ में आएगा कि जो है शिक्षा और सिद्धांत की बातें वहां पर हम लोग देखेंगे कि वो क्यों इस पत्री को लिखते हैं। So from chapters 1, from verse 15 till the end of chapter 2, we are going to study about the doctrinal teachings that Apostle Paul wanted to write to the Colossian believers. So मेरे प्यारों, पहला अध्याय उसका 15 पद से लेकर के दूसरा अध्याय का आखिरी पद तक प्रेरित पौलुस जो है जो सैद्धांतिक बातों को वो शिक्षा देते हैं और इस बात को कहते हैं कि हमको ये बात समझ में आएगा कि प्रेरित पौलुस ने कुलुशियों का विश्वासियों को क्यों पत्र लिखा था। And then in the last two chapters, chapters 3 and 4, he's going to give the practical implications of because of what we have learned in chapters 1 and 2. मेरे प्यारो, हम लोग जब तीसरा और चौथा अध्याय को हम लोग देखेंगे तो पहला और दूसरा अध्याय में हम लोगों ने क्या सीखा है, उसमें तीसरा और चौथा अध्याय में उसका व्यवहारिक जीवन में जो कैसे लागू कर सकते हैं जो शिक्षा को, उस बात को वहां पर हम लोग देख सकते हैं। Now under the doctrinal teachings to help us have a good outline, there are particularly 3 subjects that Apostle Paul wants to communicate to the Colossian believers. और हम लोग जो है विशेष रूप से 3 बातें हैं जहां पर 3 बातों को प्रेरित पौलुस जोर देते हैं। From chapter 1, from 15 to 23, the first subject that he is going to deal with is the preeminence or the supremacy of our Lord Jesus Christ. और हम लोग जो है 15 पद से लेकर के 23वां पद तक यदि हम लोग देखेंगे तो प्रेरित पौलुस इस बात को वहां पर बता रहे हैं, प्रभु यीशु मसीह का जो है श्रेष्ठता के विषय में वहां पर वो डीलिंग करते हैं, चर्चा करते हैं। Then from verse 24 to chapter 2 verse 5, Apostle Paul is going to mention about his ministry to the church. और जो है 24वां पद से लेकर के आखिरी जो है 29वां पद तक हम लोग जब देखेंगे तो प्रेरित पौलुस जो है उस कलिशिया के लिए अपना सेवा के विषय में वहां पर वो चर्चा करते हैं। एंड देन फ्रॉम चैप्टर 2 वर्स 6 टिल द एंड ही इज गोइंग टू एड्रेस अबाउट फॉल्स टीचिंग्स। और दूसरा अध्याय उसका 6वां पद से आखिरी पद तक यदि हम लोग देखेंगे तो वहां पर जो है जो झूठे शिक्षाएं हैं उन झूठे शिक्षाओं के ऊपर वहां पर वो चर्चा करते हैं। So if you have this background, you know, on the doctrinal teaching of the 3 subjects, it will help us to understand as we go through these verses. और यदि आपको ऐसे ही थोड़ा सा पृष्ठभूमि पता चल जाएगा और जो 3 बातों के ऊपर प्रेरित पौलुस यहाँ पर चर्चा करते हैं तो आपको किस विषय के ऊपर प्रेरित पौलुस चर्चा करने जा रहे हैं वो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। So today we will look at the first section where Apostle Paul is going to start by telling the Colossian believers about the supremacy or the preeminence of our Lord Jesus Christ. और आज हम लोग जो है प्रेरित पौलुस का जो सैद्धांतिक शिक्षा को हम लोग देखेंगे जहां पर प्रेरित पौलुस की प्रभु यीशु मसीह का श्रेष्ठता के विषय में वहां पर चर्चा करते हैं। So keeping that in mind, I request you all now to turn your Bibles and let us read from verses 15 to 20. आइए हम लोग इस बात को हमारा मन में रखते हुए हम लोग पढ़ेंगे पहला अध्याय 15 पद से लेकर के 20वां पद तक हम लोग पढ़ लेंगे। वह तो आदर्श परमेश्वर का प्रतिरूप और सारी सृष्टि में पहलौटा है, क्योंकि उसी में सारी वस्तुओं की सृष्टि हुई, स्वर्ग की हो या अथवा पृथ्वी की,
देखी या अनदेखी, क्या सिंहासन का प्रभुता है, क्या प्रधानता है, क्या अधिकार, सारी वस्तुएं उसी के द्वारा और उसी के लिए सृजी गई है। वही सब वस्तुओं में प्रथम है और सब वस्तुएं उसी में स्थिर रहती हैं। वह देह अर्थात कलिसिया का सिर है, वही आदि है और मरे हुओं में से जी उठने वालों में से पहलो टेकी, सब बातों में वही प्रधान है ठहरे, क्योंकि पिता की प्रसन्नता इसी में है कि उसमें सारी परिपूर्णता वास करे और उसके क्रूस पर बहे हुए लहू के द्वारा मेल मिलाप करके सब वस्तुओं का उसी के द्वारा से अपने साथ मेल कर ले, चाहे वे पृथ्वी पर की हो चाहे स्वर्ग में की हो। Now, in the whole of New Testament, it is said that this particular passage is the most important, or it talks particularly more about the preeminence or deity of our Lord Jesus Christ. और यहाँ पर यदि हम लोग जो अध्याय को बा कुलुसी का पत्री को देखें, तो ये जो बातें हैं बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण हैं। और यहाँ पर विशेष रूप से प्रेरित पौलुस प्रभु यीशु मसीह का जो महानता व श्रेष्ठता व हम लोग कह सकते हैं कि प्रभु यीशु मसीह का देविकता के विषय में बताते हैं। एंड यू नो एज यू रेड एंड इफ यू ऑब्जर्व क्लोजली इन फ्रॉम दीज वर्सेस वी कैन लर्न सेवन फीचर्स और सेवन थिंग्स अबाउट आवर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट। और यदि आप गौर से इन बातों को इस अध्यायों को आप लोग जब देखेंगे, तो प्रभु यीशु मसीह का ऐसे सात जो बातें हैं उस बात को आप लोग देख सकते हैं। There is no other passage in the entire New Testament where we see so much information about our Lord Jesus Christ. और नया नियम में ऐसा कोई अध्याय नहीं है जहां पर कि प्रभु यीशु मसीह के बारे में विशेष तरीके से जो है विवरण दिया गया हो। And if you remember in the background, the reason why Apostle Paul is giving so much importance on the preeminence of Christ is because Epaphras, when he came to Paul, he mentioned about the false teachings that is slowly creeping into the Colossian church. और इस बात को हम लोग देखते हैं, प्रेरित पौलुस जो है प्रभु यीशु मसीह का श्रेष्ठता व महानता के विषय में बहुत ही साफ तरीके से जो है यहाँ पर व्यक्त करने का कारण यही है कि एपफ्रास जो है उस कलुसिया का कलिसिया का रिपोर्ट को आकर के प्रेरित पौलुस के सामने पेश करते हैं, क्योंकि उस कलिसिया में धीरे धीरे झूठी शिक्षाएं गलत शिक्षाएं आने लगा था, इसीलिए प्रेरित पौलुस बहुत ही डिटेल्ड तरीके से यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह का जो है श्रेष्ठता को डिस्कस करते हैं। Because when we reach chapter 2, we can go more into the details of those false teachings where the Colossian believers were tending to go after philosophy, tending to go after worshipping angels, seeking for other things, and that is why Apostle Paul the main thing that he's starting off when he's starting with his letter is to show that they do not need to go anywhere else because Jesus Christ is supreme. He is sufficient. He is preeminent. So, मेरे प्यारों, यदि दूसरा अध्याय की ओर यदि आप लोग और मैं जाएंगे तो आपको समझ में आएगा कि वो लोग जो है तत्वज्ञान पर तत्ववाद में भी लोग अब अज्ञानवाद का जो शिक्षा है उसमें वे लोग बहुत ही ज्यादा व्यस्त थे, स्वर्गदूतों की आराधना में वो लोग व्यस्त थे और उसमें वे लोग जो है अपना जीवन को जो है गुजारने के लिए प्रयास कर रहे थे, उस झूठे शिक्षा में अपने जीवन को व्यतीत करने के लिए प्रयास कर रहे थे। इसीलिए प्रेरित पौलुस जो है सबसे पहले शुरुआती में प्रभु यीशु मसीह का श्रेष्ठता के विषय में वो बताना चाहते हैं। So the first unique feature that Apostle Paul is telling to the Colossian believers about Jesus Christ, we can read in verse 15, he says, Jesus Christ is the image of the invisible God. और हम लोग पहली बात को यदि प्रभु यीशु मसीह का जो विशेष गुण के विषय में हम लोग देखें, विषय के ऊपर देखें, तो प्रभु यीशु मसीह परमेश्वर अदृश्य परमेश्वर का प्रतिरूप है। In other words, Apostle Paul is saying that Jesus Christ is the exact representation or the exact manifestation of God to us.
सो मेरे प्यारो, दूसरे तरीके से दूसरे तरीके से हम लोग यदि देखें तो प्रेरित पौलुस कहते हैं कि परमेश्वर का जो प्रभु यीशु मसीह एक छाप है, जैसा है वैसे ही वो प्रतिबिंबित करते हैं. The author of Hebrews also mentions about it in Hebrews chapter 1 and verse 3. The person, the author there says that he is the exact imprint of the Father's character. So, मेरे प्यारो, हम लोग इब्रानी उसका पहला अध्याय तीसरा पद में इस बात को भी देखते हैं कि इब्रानी का लेखक इस बात को कहते हैं प्रभु यीशु मसीह पिता परमेश्वर का प्रतिबिंब है, जैसा है वैसे ही वो प्रतिपादन करते हैं वा प्रतिबिंबित करते हैं. Even our Lord Jesus Christ in John chapter 14 verse 9, he says that those who have seen me have seen the Father. प्रभु यीशु मसीह भी यूहन्ना की सुसमाचार उसका चौथा अध्याय 14 अध्याय और छठवां नौवां पद में इस बात को कहते हैं कि जिसने मेरे को देखा है उसने मेरे पिता को देखा है. So we understand that Jesus Christ is the visible manifestation, the thing that we can see of the invisible God. So मेरे प्यारो, जो अदृश्य परमेश्वर का प्रतिरूप बा जो है अदृश्य परमेश्वर को प्रदर्शन करने वाला व्यक्ति वो है प्रभु यीशु मसीह. Now we all know because God is spirit, we cannot see him as human beings. और हम सब लोग जानते हैं कि परमेश्वर जो है आत्मा है. That is why even Apostle Paul, you know, as he's writing to Timothy, in 1 Timothy, he says that he again stresses the fact that Jesus Christ is the visible manifestation of God. Hello, brother. Yes, you can hear now? Yes. Yeah, so that is why in Apostle Paul, as he was writing to 1 Timothy, even there, he was stressing the fact that Jesus Christ is the visible manifestation of God the Father. और इसीलिए पहला तिमोथियस में हम लोग इस बात को देख सकते हैं. प्रेरित पौलुस लिखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह भी जो अदृश्य परमेश्वर का दृश्य है. So when we see Jesus Christ or when we read about Jesus Christ in the Gospels, we can understand the nature and the character of God. जब हम प्रभु यीशु मसीह के विषय में सुसमाचार में अध्ययन करते हैं तब हमें समझ में आता है कि प्रभु यीशु मसीह का जो गुण है, स्वभाव है, इस बात को हम लोग समझ सकते हैं. For example, when we read about Jesus Christ healing and teaching, we can understand that the character of God is that he is a God who cares for us. So, हम लोग जब प्रभु यीशु मसीह का शिक्षा को हम लोग देखेंगे, प्रभु यीशु मसीह का जो आश्चर्य कर्म को देखेंगे, तब हमें समझ में आएगा, उसको चंगाई को हम लोग देखेंगे, तब हमें समझ में आएगा कि प्रभु यीशु मसीह का स्वभाव के विषय में समझ में आएगा और हमें समझ में आएगा कि प्रभु यीशु मसीह जो हमारा ध्यान रखने वाला परमेश्वर है. And when we learn about what Jesus Christ did for us, we through Jesus Christ can understand that God the Father is also someone who loves us and who cares for us. और जब प्रभु यीशु मसीह के विषय में हम लोग समझेंगे तो हमें ये भी समझ में आता है कि पिता परमेश्वर जो ऐसा व्यक्ति है जो आपका और मेरा ध्यान रखता है और आपसे और मुझसे वो प्रेम करता है. So what Apostle Paul is wanting to tell the Colossian believers is that Jesus Christ is the perfect and he is the visible manifestation of God. और प्रेरित पौलुस जो है कोलोसियों का विश्वासियों को क्या कहना चाहते हैं, ये कहना चाहते हैं कि परमेश्वर जो अदृश्य परमेश्वर का दृश्य प्रभु यीशु मसीह है. Now the second thing that we can learn or the unique feature of our Lord Jesus Christ is found in the same verse. It says that he is the firstborn of all creation. और हम लोग दूसरी बात को जो है उसी 15 पद में हम लोग पढ़ सकते हैं, प्रभु यीशु मसीह सारी सृष्टि का पहलौठा है. In other words, Apostle Paul is stressing on the fact that Jesus Christ is supreme or he is having a priority when it comes to creation. और दूसरे तरीके से हम लोग समझेंगे तो इस बात को प्रेरित पौलुस बताना चाहते हैं कि प्रभु यीशु मसीह ये सारी सृष्टि के ऊपर उनका अधिकार है और प्रथम स्थान है.
you know, especially this Jehovah Witness, and there are many others who use this verse to tell that Jesus Christ was a created being. और जेहोवा विटनेस के जो लोग हैं और दूसरे जो मतवाद व शिक्षा देने वाले कलिशिया वाले ऐसा कहते हैं कि प्रभु यीशु मसीह एक जो है सृष्टि है. Yeah, because the, when you read it, you know, in face value, it says firstborn of all creation. So that means God created Jesus Christ first. So Jesus Christ is only a created being. और यदि आप लोग इस वचन के और आप लोग यदि ऐसे ही पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि प्रभु यीशु मसीह एक जो है सृष्टि है जिसको कि परमेश्वर ने सबसे पहले सृष्टि किया. But as we read this section, we find that Apostle Paul is not mentioning this to show that Jesus Christ was created, but he is trying to show the superiority of our Lord Jesus Christ. मेरे प्यारो, जब हम लोग इस वचन को गहराई से अध्ययन करेंगे तो आपको और मुझे समझ में आएगा कि प्रेरित पौलुस इस बात को कहना नहीं चाहते कि सृष्टि का पहला जो सृष्टि है करके, बल्कि जो सृष्टि है उसमें प्रभु यीशु मसीह का बहुत महत्वता है और पहला स्थान है, उसके ऊपर उनका अधिकार है, इस बात को वो कहना चाहते हैं. Yeah, in other words, the way we can understand this is that Jesus Christ is sovereign. Or he is in control of all the creation. और दूसरे तरीके से देखा जाए तो प्रभु यीशु मसीह इस सृष्टि के ऊपर सर्वभौम है और चाह सभी के ऊपर उनकी अधिकार है. Because in verse 17 we read that, you know, he was before all things. और 17 पद में हम लोग देखें तो जो वस्तुओं का उत्पन्न होने से पहले ही उनका उपस्थिति थी, उनकी उनका अस्तित्व था. In verse 16, it is said that he is the one who created all things. और 16 पद में हम लोग इस बात को देखते हैं, उन्होंने ही सब कुछ को बनाया है. So as New Testament believers, when we read this phrase, firstborn of all creation, we need to understand that it is about the supremacy about our Lord Jesus Christ that Apostle Paul is trying to stress. So, मेरे प्यारो, जब हम नया नियम का विश्वासी इस वचन को हम लोग जब पढ़ते हैं तो हमें ये समझ में आना चाहिए कि जो है सृष्टि का सृष्टि में पहलौठा है, उसका मतलब प्रभु यीशु मसीह का जो श्रेष्ठता को वहां पर दर्शाता है. Okay, so just to recap, the first feature of our Lord Jesus Christ is he is the image of the invisible God. और एक और बार मैं आप लोगों को दोहराना चाहता हूं कि प्रभु यीशु मसीह जो है सृष्टि का पहलौठा है, ये पहला विषय, सॉरी, प्रभु यीशु मसीह अदृश्य परमेश्वर का प्रतिरूप है, माफ करना. सेकेंडली, ही इज द फर्स्ट बोर्न ऑफ ऑल क्रिएशन वेयर इट मींस ही इज सुप्रीम. और दूसरी बात को हम लोग देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह सृष्टि का पहलौठा, उसका मतलब है प्रभु यीशु मसीह सारे सृष्टियों में उनकी श्रेष्ठता है. Then the third thing that we can learn from verses 16 and 17 is the fact that he is the creator of this universe. और 16 और 17वां पद में यदि हम लोग देखेंगे तो तीसरी बात को हमें समझ में आएगा, वो है प्रभु यीशु मसीह सारे सृष्टि का सृष्टिकर्ता है. And it is also very interesting, you know, to see Apostle Paul mention that he is not only the creator of all the visible things but also the invisible things that is found in heaven and in earth. So, मेरे प्यारो, ये बात आपको और मुझे जो है अचंभा कर देगा, क्या है कि प्रभु यीशु मसीह इस संसार के दृश्य व जो चीज हम लोग देख सकते हैं उसकी ही सृष्टिकर्ता नहीं है, बल्कि अदृश्य चीजों का, जो धरती पर हो या फिर स्वर्ग में हो, अदृश्य चीजों का भी प्रभु यीशु मसीह सृष्टिकर्ता है. The reason he is mentioning the invisible things of this world is, you know, when we read chapter 2, we find that there was a false teaching that people used to worship angels. And so Apostle Paul indirectly is saying that what are visible and also the invisible things, God, Jesus Christ is the creator. So, मेरे प्यारो, इसीलिए कि अदृश्य चीजों का भी सृष्टिकर्ता लिखने का कारण यही है कि दूसरा अध्याय हम लोग पढ़ेंगे तो वहां के लोग जो है स्वर्गदूतों को आराधना करने लगे थे, इसीलिए इस बात को वो बताना चाहते हैं कि अदृश्य चीजों का भी प्रभु यीशु मसीह ही सृष्टिकर्ता है. He says that it was created by him, it was created through him, and it was created for him.
So, इस बात को वो कहते हैं कि सृष्टि जो है प्रभु यीशु मसीह ने जो कुछ भी बनाया है वो सब कुछ जो है प्रभु यीशु मसीह के द्वारा सृष्टि किया गया, प्रभु यीशु मसीह ही उसको सृष्टि किया, प्रभु यीशु मसीह के लिए ही वो सब कुछ सृष्टि हुई है। Then in verse 18 we find the fourth feature of our Lord Jesus Christ where Apostle Paul is saying he is the head of the body which is the church. और चौथी बात को जो है 18 पद में हम लोग देख सकते हैं, प्रभु यीशु मसीह ही जो सिर है वो है कलीसिया, एक शरीर, और प्रभु यीशु मसीह उस कलीसिया का सिर है। In other words, Apostle Paul is saying that Jesus Christ is the control or he is the leader of the church. और दूसरे तरीके से हम लोग समझने के लिए प्रयास करें तो प्रभु यीशु मसीह ही उस कलीसिया का नियंत्रण करने वाला बा अगवाही करने वाला परमेश्वर है। The reason Apostle Paul says that he is the head of the church is we find in the same verse where he says he is the beginning, he is the one who started this church. और इसीलिए प्रेरित पौलुस जो है कलीसिया का सिर के रूप में वहां पर कहते हैं क्योंकि प्रभु यीशु मसीह ही उस कलीसिया का शुरुआत किया है। He is the origin of the church that we are a part of. और प्रभु यीशु मसीह ही जो कलीसिया का प्रारंभकारी है जिसमें आप और मैं शामिल है। The origin of the church we find happening in the death and the resurrection of our Lord Jesus Christ. और जो कलीसिया का प्रारंभ शुरुआत कब होती है, जबकि प्रभु यीशु मसीह का मृत्यु और पुनरुत्थान होता है, वहीं से कलीसिया शुरू होती है। And particularly in Acts chapter 2 we find that when the Holy Spirit came down that the church was then formed. और मेरे प्यारो विशेष रूप से जो प्रेरितों के काम उसका दूसरा अध्याय में हम लोग देखेंगे तो वहीं पर जो है कलीसिया का स्थापना हुई थी। And we all know that the church is a special body. There is no division. There is no Jew or Gentile. The church is a body where everyone who believes in Jesus Christ, they are a part of this body. और मेरे प्यारो कलीसिया एक ऐसा अनोखा शरीर है जो शरीर में की कोई यहूदी या फिर कोई यूनानी या फिर अन्य जाति का कोई भेद नहीं है, सबके सब जो है उस शरीर का एक एक अंग है। As New Testament believers, as we all belong to a church, you know, we must ask the question, is Jesus Christ really the head of our church? So, मेरे प्यारो, हम जो नया नियम का कलीसिया का विश्वासी हैं, तो क्या हम लोग एक सवाल पूछें कि क्या प्रभु यीशु मसीह हमारा ये कलीसिया का सिर है? Being a part of a church, we must, as believers, always try to seek for God's guidance and for God's control. In everything that we decide and in everything that we want to do. So, मेरे प्यारो, जैसे कि नया नियम का कलीसिया का विश्वासी और एक-एक सदस्य हैं, तो हम हर समय जो है परमेश्वर की इच्छा को हम लोग खोजें और उसके साथ साथ उस परमेश्वर का इच्छा के अनुसार हमारे जीवन में हम काम करें। The next thing that we can learn about our Lord Jesus Christ from verse 18, the fifth one, is that He is the firstborn from the dead. और हम लोग जो है दूसरे ओके अगला बात को हम लोग सीख सकते हैं कि 18 पद में ही प्रभु यीशु मसीह ही मृत्यु में से जी उठने वाला पहला उठा है। We all know that it was only Jesus Christ who died and he rose again, never to die again. So, मेरे प्यारो, हम इस बात को समझते हैं कि प्रभु यीशु मसीह जो है मरे हुओं में से जी उठा और जी उठने के बाद कभी भी नहीं मरा। There were many people who were risen again, but again they all had to die. But it was only our Lord Jesus Christ who rose again, never to die again. So, मेरे प्यारो, बहुत सारे लोग तो पुनरुत्थित हुए, लेकिन उनको जी उठने के बाद भी उनको मरना पड़ा। लेकिन प्रभु यीशु मसीह ही ऐसा एक व्यक्ति है, जिन्होंने जी उठने के बाद, पुनरुत्थित होने के बाद कभी नहीं मरे। You know, in Philippians chapter 2, we read about the exaltation of our Lord Jesus Christ, where He was greatly exalted by God the Father. And so Apostle Paul says, He is the firstborn from the dead. Why? So that He might be preeminent. So, मेरे प्यारो, हम लोग फिलिपियों का पत्री उसका दूसरा अध्याय में हम लोग इस बात को देखा था कि प्रभु यीशु मसीह को सर्वोच्च स्थान जो है महान स्थान उनको मिला है। क्यों उसको मिला है? क्योंकि प्रभु यीशु मसीह जो मरे हुए में से जी उठने वालों में से पहला उठा है।
Then the next thing, the sixth thing that we can learn about our Lord Jesus Christ in verse 19, Apostle Paul says, the fullness of God dwells in Jesus Christ. So, हम लोग छठवीं बात को 19वां पद में हम लोग देख सकते हैं कि जो परमेश्वर का जो परमेश्वर का सब कुछ बा सारी परिपूर्णता प्रभु यीशु मसीह में वास करता है. In other words, Apostle Paul is saying that Jesus Christ is truly God. Why? Because the fullness of God dwelt in him. और प्रेरित पौलुस इस बात के लिए वो बताते हैं कि प्रभु यीशु मसीह में परमेश्वर का जो है सब अस्तित्व उनमें वास करता है. This same phrase Apostle Paul repeats in chapter 2 verse 9. He says, in Jesus Christ the whole fullness of God dwelt bodily when he was here in और जो है हम लोग देखते हैं दूसरा अध्याय 9वां पद में जो प्रभु यीशु मसीह में परमेश्वर का बा ईश्वरता जो सारी ईश्वरता के लिए देखा जाए तो प्रभु यीशु मसीह में वास करता है. In other words, what Apostle Paul is meaning is that what God is, the entire essence of God is completely found in Jesus Christ. और दूसरी तरीके से प्रेरित पौलुस इस बात को कहना चाहते हैं कि प्रभु यीशु मसीह में जो सदैव है और उसके अंदर जो है जो गुण स्वभाव सब कुछ है ऐश्वर्य है सब कुछ प्रभु यीशु मसीह में वास करता है बा उनके अंदर है इस बात को वो बताते हैं. And that word dwell, the fullness of God dwells in him. The word dwell means that it is permanently found. It is not just a temporary thing that was given to him, but it is something that is permanently found in our Lord Jesus Christ. और यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि वास करती है उसका मतलब क्या है कि वो जो है कुछ दिन के लिए क्षण भर के लिए वास करना ऐसा नहीं है बल्कि संपूर्ण तरीके से सदैव जो है अनंतता तक जो है प्रभु यीशु मसीह का जीवन में ऐश्वर्य वास करती है. Then the seventh thing that we can learn about our Lord Jesus Christ, we can read in verse 20 that he is the reconciler. और हम लोग जो है सातवीं बात को 20वां पद में पढ़ सकते हैं कि प्रभु यीशु मसीह जो है मेल मिलाप करने वाला व्यक्ति है. He reconciles, Apostle Paul says, all things to himself, whether on earth or in heaven, and he made peace by shedding his blood on the cross. So, मेरे प्यारो, वो उन्होंने मेल मिलाप किया है, चाहे वो स्वर्ग में हो, या फिर चाहे वो धरती पर हो, सब जगह में प्रभु यीशु मसीह अपना पवित्र लहू बहा करके मेल मिलाप किया है. He is the one who can reconcile or bring man to God. So, मेरे प्यारो, वही एक ऐसा व्यक्ति है जो कि मेल मिलाप कर सकता है मनुष्य को परमेश्वर के सन्मुख प्रस्तुत कर सकता है. Now there might come a question in our mind. What or why did Jesus Christ need to reconcile God with man? और एक सवाल आपकी और मेरे मन में उठ सकता है कि परमेश्वर मनुष्य के साथ मेल मिलाप करने की आवश्यकता क्या है? Or another question that how did Jesus Christ reconcile man to God? और एक सवाल और उठ सकता है कि प्रभु यीशु मसीह कैसे जो है परमेश्वर के साथ मनुष्य को मेल मिलाप कराया? One more question can come in our mind. What is the purpose of Jesus Christ wanting to reconcile God to man? So मेरे प्यारो, एक और सवाल भी हमारे मन में उठ सकता है कि आपका और मेरा वा आपका मेरा जो है परमेश्वर के साथ मेल मिलाप करने से क्या फायदा हो सकता है वा क्यों जरूरी थी? Now, keeping those questions in mind, can we read verses 21 to 23? और ये सब सवालों को हमारा मन में रखते हुए क्या हम लोग 21, 22 और 23 पद को पढ़ लें? 21, 22 और 23 पद. दो का 21, 22 और 23. Yes, एक का. पहले. एक का. अच्छा, एक का. तुम जो पहले निकाले हुए थे और बुरे कामों के कारण मन से बैरी थे
उसने सब उसकी शारीरिक देह में मृत्यु के द्वारा तुम्हारा भी मेल कर लिया, ताकि तुम्हें अपने सम्मुख पवित्र और निष्कलंक और निर्दोष बनाकर उपस्थित करे। यदि तुम विश्वास की नींव पर दृढ़ बने रहो और उस सुसमाचार की आशा जो जिसे तुमने सुना है ना छोड़ो, जिसका प्रचार आकाश के नीचे की सारी सृष्टि में किया गया और जिसका मैं पौलुस सेवक बना। From this verse we see the reason why Jesus Christ had to reconcile man. और इन पदों में हम लोग देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह मनुष्यों के साथ जो है मेल मिलाप कराने का कारण क्या है। In verse 21 he says because you were alienated from God, you were cut off from God. और इस बात को हम लोग 21वें पद में देखते हैं, क्योंकि परमेश्वर से तुम जो है निकाले गए थे, प्रभु यीशु मसीह आपको जो है मतलब छांट दिया था, निकाल दिया था। It is not that God cut us off, but it is because of us. That is what the next point, the point that Apostle Paul is saying, that because we are enemies, we were hostile in our mind. So, मेरे प्यारो, ये तो प्रभु यीशु मसीह खुद ही परमेश्वर ऐसे खुद ही हमको निकाल नहीं दिया, बल्कि हमारे मन में जो है व्यर्थ विचार थे और प्रभु यीशु मसीह के अब परमेश्वर के हम विरोधी थे, इसीलिए निकाले गए। Yeah, Apostle Paul says we were enemies not only in our mind but even in our actions we became enemies to God. So, मेरे प्यारों, हमारे मन में ही हम जो है परमेश्वर से जो बैर रखते थे बा गलत थे, ऐसा ही नहीं, हमारे जो कर्म, हमारे जो कामों से भी जो है परमेश्वर के वैरी थे, उन कर्मों के जरिए भी हम दिखा रहे थे। Because of sin, man did not have peace with God. We were enemies of God. So, मेरे प्यारों, पाप के कारण ही परमेश्वर के साथ जो है मेल मिलाप नहीं थी, हमारा शांति की स्थापना नहीं थी, हम परमेश्वर के वैरी थे। And that is the reason why Jesus Christ had to come so that he can reconcile man back to God by paying the price for our sin. So, इसीलिए प्रभु यीशु मसीह को इस संसार में आना पड़ा, ताकि उस मनुष्य को जो है छुटकारा दे करके, उस पापों का प्रायश्चित करके जो है आपको और मुझे मेल मिलाप कराए। The next question, how did Jesus Christ reconcile us? We find in verse 22 that he reconciled us through his death. और हम लोग 22वें पद में देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह आपको और मुझे कैसे मेल मिल कराया, वो बात को हम लोग 22वें पद में देखते हैं, प्रभु यीशु मसीह अपना मृत्यु सह करके आपको और मुझे मेल मिलाप कराया। In verse 22, it's mentioned the body of his flesh. और 22वें पद में हम लोग देखते हैं कि उनका शरीर का जो मांस, and then in 20 we read about the blood of his cross. और 20वें पद में हम लोग देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह का लहू के वजह से, उस क्रूस का लहू के वजह से। That is why every Sunday we keep the bread and the cup that reminds us that of the broken body and of the blood that was shed for us. और इसीलिए इतवार के दिन में हम लोग जो है जो रोटी और प्याला में शामिल होते हैं, वो रोटी जो है प्रभु यीशु मसीह का शरीर को दर्शाता है और जो लहू है वो प्याला को दर्शाता है। That is why every Sunday we look at it and we remind ourselves of the great price that Jesus Christ paid for us so that we can be reconciled to God. और इसीलिए हर इतवार को हम लोग इसको देख करके प्रभु यीशु मसीह को हम लोग स्मरण करते हैं, जो प्रभु यीशु मसीह की अपना शरीर को, अपना अपना प्राणों को देख करके प्रभु परमेश्वर के साथ आपको और मुझे मेल मिलाप कराया है। Now, what is the purpose for us to be reconciled? We find in 22, it's Apostle Paul says, so that he can present us holy, he can present us blameless and above reproach. So, मेरे प्यारो, हमें क्यों वो परमेश्वर ने आपको और मुझे जो है अपना प्राण को दे करके मेल मिलाप कराने का कारण क्या है? उस बात को हम लोग 22वें पद में हम लोग पढ़ सकते हैं, ताकि उस परमेश्वर के सामने पवित्र, निष्कलंक और निर्दोष बना करके परमेश्वर के सामने उपस्थित करें। What a wonderful thing Jesus Christ has done for us. He not only died for us in the past, but in the future he is going to present us holy and blameless. What a security we have
इन अवर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट। सो मेरे प्यारो देखो कितना सुंदर बात हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं, कितना महत्वपूर्ण बात हम लोग देख सकते हैं कि प्रभु यीशु मसीह आपके और मेरे लिए मरा ही उतना ही नहीं, बल्कि भविष्य के भविष्य में प्रभु यीशु मसीह आपको और मुझे पवित्र और उसके साथ साथ निष्कलंक ठहरा करके उस परमेश्वर के सामने उपस्थित करने वाले हैं। And he ends this section by finishing it off with a condition. There is a condition. He says, "But you should continue in your faith, being strong and steadfast." और 23वां पद में इस बात को कह करके बस समाप्त करते हैं। लेकिन तुमको क्या करना पड़ेगा? अपना विश्वास का नींव पर खड़े होकर के दृढ़ होकर के आपका विश्वास जीवन को आगे बढ़ाना है। Towards the end, he also tells you need to be established or rooted in the hope of this great gospel that you have heard. So आखरी के ओर अब वो प्रेरित पौलुस कहते हैं जो सुसमाचार तुमने सुना है उसको जो है बहुत जड़ पकड़ करके दृढ़ होकर के आपको जो है खड़े होना है और विश्वास में बढ़ना है। That is why Apostle Paul in his prayer he showed the importance and he was asking God that the Colossian believers might know God's will and God's desire in their life. So, इसीलिए प्रेरित पौलुस का प्रार्थना में हम लोग देख सकते हैं कि उस कोलोसी का विश्वासी जो है परमेश्वर का इच्छा को परमेश्वर का ज्ञान को भी प्राप्त कर। So, dear brothers and sisters, as we live in a very wicked world, we do not need to go after other things to find justification towards God. So, मेरे प्यारे भाई और बहनों हमें जो है परमेश्वर के सामने धार्मिक होने के लिए जो है दूसरे तरीका का अपनाने का बा खोजने का तलाशने का आवश्यकता नहीं है। Apostle Paul reminds us this morning that in Christ Jesus we are sufficient, we are secured because of who Jesus Christ is. So, मेरे प्यारो प्रेरित पौलुस इस बात को कहते हैं प्रभु यीशु मसीह में हम संपूर्ण हैं, प्रभु यीशु मसीह में हम जो है परिपूर्ण हैं और प्रभु यीशु मसीह ही हमारे लिए सब कुछ है। Jesus Christ number one is the image of this invisible God. और सबसे पहली बात है प्रभु यीशु मसीह अदृश्य परमेश्वर का प्रतिरूप है। Secondly, he is the firstborn of all creation. और इस संसार की सृष्टि का प्रभु यीशु मसीह पहलौठा है। Thirdly, he is the creator of this universe. तीसरी बात है इस ब्रह्मांड का विश्व का प्रभु यीशु मसीह सृष्टि करता है। Fourthly, he is the head of the body, which is the church. और चौथी बात हम लोग देखेंगे कि प्रभु यीशु मसीह इस कलीसिया का सिर है। Fifthly, he is the firstborn of the dead, and so he is preeminent in everything. और हम लोग पांचवी बात हम लोग देखेंगे कि प्रभु यीशु मसीह ही जो है मरे हुए में से जी उठने वालों से पहले उठाए, इसीलिए वो सर्वश्रेष्ठ है। Sixthly, in verse 19, the fullness, the completeness of God was found in Jesus Christ. और हम लोग जो है छठवीं बात को हम लोग देख सकते हैं प्रभु यीशु मसीह में ही सारी ऐश्वर्यत्व जो है परिपूर्ण है और उसी में ही सब ऐश्वर्यता व ईश्वरत्व हम लोग पा सकते हैं। And then finally, the seventh thing that Apostle Paul says that Jesus Christ is the reconciler. और सातवीं बात को हम लोग देखेंगे कि प्रभु यीशु मसीह ही हम सभी को मेल मिलाप कराने वाला परमेश्वर है। So as believers, as we're going to leave this day, let us continue to trust only in Jesus Christ because he is sufficient because of who he is. So मेरे प्यारो जब हम हमारे जीवन को आज जो है शुरू करेंगे हमारे विश्वास जीवन को हम जो है आगे बढ़ाते जाएंगे तो आइए उस प्रभु यीशु मसीह में ही हमारा भरोसा और विश्वास रहे, वो ही सर्वश्रेष्ठ है। Like how Apostle Paul prayed, let us continue to grow and know, increase in our knowledge of who God is. So मेरे प्यारो जैसे कि प्रेरित पौलुस ने प्रार्थना किया कि आओ हमारा विश्वास जीवन में हम जो है उस प्रभु यीशु मसीह का ज्ञान को प्राप्त करें और विश्वास में बढ़े। Thank you, Brother Sipur, for translating. Thank you, Brother Roy, for your wonderful message. It was really heart-touching message that you have given. Yes, really, Prabhu Ishu Masihi, हमारा जो परमेश्वर है और उसकी प्रतिरूप है, Prabhu Ishu Masihi, जो है Prabhu Ishu Masihi में सब कुछ जो परमेश्वर का अस्तित्व वास करता है. Really, it was heart-touching, Brother. God bless you. Use you mightily for his ministry. That is what our prayer. Thank you for your precious time that you give.
though you work and you give, you have a great dedication towards ministry. So that shows that how you are committed, brother. Really, we would like to thank you for your commitment and everything that you do for the ministry, brother. Really, God bless you. Thank you so much. And baki ka samay by Brijesh ke haath. थैंक यू सो मच सर, बहुत बहुत धन्यवाद। आपने इतना सुंदर रीति से प्रभु के वचन से हमको सभी को सिखाया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आपने सबसे महत्वपूर्ण बातें जो हम सभी के प्रत्येक के जीवन में बहुत जरूरी है, जो 7 बातें आपने सिखाई, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर। प्रभु आपको आशीष करे। थैंक यू सो मच। और खास करके हमारे डियर से सर के लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद, उन्होंने बहुत ही मदद किया हम प्रत्येक का समझने के लिए। थैंक यू सो मच सर, प्रभु आपको आशीष करे, आप इतना मेहनत करते हैं। थैंक यू सो मच। और जुड़े हुए सभी भाई बहनों को बहुत बहुत धन्यवाद। अभी मैं सर से आग्रह करना चाहता हूँ, हमारे बीच में रंजीत सर जी हैं, उनसे कि वो यदि कोई कल के लिए सूचना है तो वो हमारे बीच में रखें। सर जी, कल का ये रहेगा, आज जो है आज शाम को भाई रोब प्रचार करेंगे जी। भाई रोब आज शाम को वो प्रचार करेंगे और ये सूचना है। और आज और कुछ आउटरीच भी होगा और 2 सिलाई सेंटर का उद्घाटन भी होगा आज, तो उसके लिए भी आप लोग प्रार्थना करें। और एक शादी है उसमें भी अटेंड करना है, उसके लिए भी आप प्रार्थना करें। थैंक यू सो मच। बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने सूचनाओं को हमारे बीच में रखा। और अभी हमारा समय हो गया कि हम लोग समाप्ति की ओर बढ़े। एक बार फिर से धन्यवाद जुड़े हुए सभी भाई बहनों को, बहुत बहुत धन्यवाद। बीडीटीआई ग्वालियर की ओर से सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अभी हमारा समय हो गया कि हम लोग समाप्ति की ओर बढ़े। और समाप्ति के लिए मैं आग्रह करना चाहता हूँ, हमारे बीच में राजेश बिजोल भैया जी है डबरा से। राजेश भैया जी, क्या मुझे सुन पा रहे हैं?